आज मंगाया है भाई हम लोगों ने माइक, इसकी हो रही है अनबॉक्सिंग। डिजिटेक कंपनी का है, अमेज़न से मंगाया था। ये आ गया डिजिटेक का वायरलेस माइक्रोफोन। अब इसी से बनाएंगे वीडियो। आप लोग बताना कि आवाज़ में कोई फ़र्क पड़ता है कि नहीं। ये है इसका रिसीवर, ये है माइक। इसको यूज़ करके बताएंगे। अब थोड़ी देर में आपको अगली जो नेक्स्ट वीडियो होगी इसी से आएगी, उसकी वॉइस आप बताना कोई फ़र्क है कि नहीं है। ठीक है दोस्तों।